तो आप लोग देख सकते हैं मेरी तीसरी मुर्गी जो कल के वीडियो में डाला हुआ था यहाँ पे। इसने निकाला था 12 बच्चे निकाला था। तो अभी इसके पास कितने बच्चे हैं? इसके पास हैं 6 बच्चे हैं। तो इसका मैंने 4 बच्चे मिक्स कर दिया हूँ इस मुर्गी में। आप लोग देख सकते हैं ये मुर्गी में मैंने इसको ऐड कर दिया हूँ। ये छोटे छोटे जो दिख रहे हैं आपको वो मुर्गी के बच्चे हैं। तो कल रात को मैंने इनके यहाँ पे डाल दिया था, तो इसने अभी लेके घूम रही है। और बाकी जो मुर्गी बची हुई है मेरे, अभी जो 6 मुर्गी बच्ची हैं उनको भी इसमें डाल दूंगा और वो फ्री हो जाएगा। और उसको मैं फिर दोबारा अंडा देने के लिए आगे प्रोसेस में डाल दूंगा।